हे एवरीवन, तो आज हमारे जोहान गए थे मार्केट, वहाँ से लाइक क्रेयॉन्स कलर्स, तो साथ में पास्ता मसाला भी लेकर चले आ रहे हैं। मम्मा मैं पास्ता खाऊंगा, लो जी पास्ता मसाला बना के। पास्ता कलर आते हैं इनके लिए, तो पास्ते के लिए मैंने इसमें सॉल्ट डाला है वाटर के अंदर और ऑयल डाला है। लो जी जोहान को मैंने वर्क दे दिया है क्रेयॉन्स कलर का। इधर हम वेजीज रेडी कर रहे हैं, जिसमें कैप्सिकम है, अनियन है, टोमेटो है, गार्लिक है, ग्रीन चिली है और टोमेटो का पल्प है, पास्ता मसाला हाँ साथ में। और लीजिए हम रेडी कर रहे हैं। इधर जीरा डाला हमने। पहले हम इसमें गार्लिक डालेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें डालेंगे अनियन के साथ जाएगा इसमें सिरके के साथ सारी वेजीज और टोमेटो का पल्प जो मैंने लिया था वो भी ऐड कर देते हैं। इसके साथ इसमें जाएगी ग्रीन चिली सॉस, सोया सॉस, टोमेटो सॉस, पास्ता मसाले का पूरा एक पैकेट निलॉन्स का जो है। साथ में जाएगा इसमें सॉल्ट और अच्छे से मिक्स करके इसकी बनाएंगे ग्रेवी और इसमें डालेंगे हम पास्ता और मिक्स करेंगे बहुत अच्छे से। लो जी हमारा पास्ता हो गया है रेडी और अब हम इसे एंजॉय करेंगे जोहान के साथ और कॉफ़ी एंड बॉर्बन के बिस्किट के साथ। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक एंड शेयर।